नमस्कार दर्शक मित्रों, शूलिन आयुर्वेदा चैनल में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम बनाएंगे आयुर्वेदिक काढ़ा। कई बार हमें सर्दी जुकाम होने पर हम अलग अलग प्रकार के काढ़े बना के पीते हैं। तो शूलिन आयुर्वेदा चैनल आज आपको सिखाएंगे परफेक्ट काढ़ा कैसे बनाना है। तो दोस्तों, आयुर्वेदिक काढ़ा बनाने के लिए हमें क्या क्या सामग्री की जरूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले है पुदीना, जो हमें लेना है 5 ग्राम की मात्रा में। हमारी दूसरी सामग्री है गुड़, जो हमें लेना है स्वाद अनुसार। हमारी तीसरी सामग्री है तुलसी जी के पत्ते, जो हमें लेना है 5 ग्राम की मात्रा में। हमारी चौथी सामग्री है नींबू, जो हमें लेना है स्वाद अनुसार। हमारी पांचवी सामग्री है जायफल, जो हमें लेना है 1 ग्राम की मात्रा में। हमारी छठी सामग्री है अदरक, जो हमें लेना है 2 ग्राम की मात्रा में। हमारी सातवीं सामग्री है हल्दी, जो लेना है हमें 2 ग्राम की मात्रा में। हमारी आठवीं सामग्री है लौंग, जो हमें लेना है 5 से 6 नंग। और हमारी नौवीं सामग्री है काली मिर्च, जो हमें लेना है 5 से 6 नंग। तो दोस्तों, मैंने जो सामग्री बताई वो 5 कप की मात्रा की थी। तो आप इस सामग्री को अपनी सुविधा अनुसार बढ़ा या घटा सकते हैं। तो आइए हम अब काढ़ा बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हम सभी सामग्रियों को अपनी अपनी मात्रा में ले लेते हैं और इन सभी सामग्रियों को हमें मिक्सर में पीस लेना है। याद रखिए दोस्तों, गुड़ और नींबू को हमें बाद में यूज़ करना है और कैसे यूज़ करना है हम वीडियो में आगे आपको बताएंगे। तो दोस्तों, हमने सभी सामग्रियों को पीस के रेडी कर दिया है। अब हम काढ़ा बनाना स्टार्ट करेंगे। काढ़ा बनाने के लिए हम सबसे पहले चूल्हे को ऑन कर लेंगे और आपको काढ़ा बनाने के लिए एक छोटे बर्तन की ज़रूरत होगी, जिसमें आपके 5 कप की मात्रा में काढ़ा आ सके। हम सबसे पहले इसमें पानी ऐड करेंगे। दोस्तों, मैं 1 लोटा पानी ऐड कर रहा हूँ, आप अपनी सुविधा अनुसार ऐड कर सकते हैं। अब पानी को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। तो दोस्तों, अब हमारा पानी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इस गर्म पानी में हमने पीसी हुई सभी सामग्री ऐड कर देंगे। दोस्तों, हमें इसे जब तक पकाना है तब तक हमारी पूरी सामग्री का रस पानी में ना उतर जाए। दोस्तों, हमें इसी सभी सामग्री को उबालते उबालते 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। हमने जो सामग्री ऐड की थी उसका रस पूरी तरह से काढ़े में उतर चुका है। अब अगले स्टेप में हम करेंगे क्या, गुड़ और नींबू ऐड करेंगे। याद रखिए दोस्तों, हमें गुड़ और नींबू अपने स्वाद अनुसार डालना है। हमने नींबू और गुड़ ऐड कर दिया है। अब हमें इसे अच्छे से उबालना है जब तक हमारा गुड़ पूरी तरह से काढ़े में मिक्स ना हो जाए। तो दोस्तों, हमारे काढ़े को उबालते उबालते 20 मिनट हो चुके हैं।
इसमें हमने जो गुड़ ऐड किया था और नींबू वो पूरी तरह से काढ़े में मिक्स हो चुके हैं। अब हमारा काढ़ा पूरी तरह से तैयार है। अब काढ़े को छान लेंगे और काढ़ा पीने के लिए पूरी तरह से तैयार है। दोस्तों, इस काढ़े को आप घर पर बनाइए और अपने अनुभव हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।